1950 एक ऐसा साल जब धरती ने असम को एक झटके में हमेशा के लिए बदल दिया। 15 अगस्त 1950 इंडिया अपनी आजादी का दिन मना रहा था, लेकिन असम के अंदर कुछ और ही तैयार हो रहा था। धरती कुछ अजीब सी बेचैन थी। शाम होती गई और जमीन के नीचे जमा हुआ प्रेशर अपनी लिमिट तक पहुंच चुका था। फिर अचानक एक गहरी आवाज, एक ऐसी आवाज जो किसी ने पहले कभी नहीं सुनी। सेकंड्स के अंदर सब कुछ हिल गया। सिर्फ घर ही नहीं, जिंदगी का भरोसा हिल गया। धरती ने एक ऐसी ताल से गहरी सांस ली जैसे वो खुद डर गई हो। हिमालय ने भी उस रात अपना रूप बदल दिया। पहाड़ टूटकर गिरते गए। मिट्टी और पत्थर हर तरफ दिख रहे थे। नेचर की ताकत इंसान के समझ से बहुत ऊपर थी। असम की रिवर्स भी रुक गई। पानी का रंग बदल गया, बाहव बदल गया। लग रहा था जैसे प्रकृति कुछ कहना चाहती हो, पर कोई सुन नहीं पा रहा हो। सबसे खतरनाक पल तब आया जब एक लैंडस्लाइड ने सुबानसिरी को रोक दिया। एक प्राकृतिक दाम। सबको पता था यह हमेशा नहीं टिक सकता। और जब वो टूटा तो पानी की एक ऐसी लहर ने रास्ते में आने वाली हर चीज का फैसला कर दिया। जब सब शांत हुआ, असम वैसा नहीं रहा जैसे पहले था। रिवर्स के रास्ते बदल चुके थे। धरती का नक्शा नया हो गया था। यह वो अर्थक्वेक था जिसने एक पूरे रीजन की हिस्ट्री को दोबारा लिख दिया। पर सबसे ज्यादा ताकतवर चीज इंसान का हौसला था। लोग एक साथ आए, जितना था बांट लिया। मदद, हिम्मत और एकता, यह सब कुछ था जो लोगों को दोबारा खड़ा कर रहा था। यह वो रात थी जब धरती ने अपना गुस्सा दिखाया और इंसान ने अपना जज्बा। 1950 का यह भूकंप सिर्फ एक डिजास्टर नहीं था, यह एक याद था कि जिंदगी पल में बदल सकती है। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे शेयर कीजिए, ताकि लोग याद रखें, असम सिर्फ हिला नहीं था, असम ने खुद को दोबारा जोड़ा था।